पूजा पाठ करता हूँ। जब भी मैं पूजा पाठ करता हूँ तो जैसे ये पेट से ऊपर मुंह से आवाज आती है, ओए ओए की आवाज। काय की आवाज? जैसे बुझाता है कि उल्टिया हो जाएगी। उल्टी? जब भी पूजा करता हूँ तभी उल्टी की तरह आवाज आ जाती है। अभी आपके चरणों में मैं हाथ लगाया तो उल्टी की अच्छा, ठीक है। तरह स्टार्ट हो गई। ये कोई शक्ति है कि कोई ऐसा चीज है? आपके भीतर बैठे हैं कई जन्मों के पाप। क्या आप भगवान के पास जाते हो तो पाप उल्टे गिरते हैं? तो हम तो रोज भगवान के पास जाते हैं, महादेव के पास जाते हैं। तो वो पाप ही उल्टे मुंह के बल